हम एवेंजर्स हैं। हम चाहे किसी भी चोर चक्के को पकड़ते रहे, लेकिन वहां दूसरी दुनिया में जो है वो सबसे बड़ा खतरा। हम उससे कैसे जीतेंगे? साथ मिलकर। हार जाएंगे तो साथ मिलकर हारेंगे। मैंने कहा था कि हम हारेंगे, और तुमने कहा हम हारेंगे तो साथ मिलकर हारेंगे। मुबारक हो, हम हार गए कैप्टन, और तुम उस वक्त नहीं थे।